अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ देगी कबाब बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी। तो हम शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले हमें कीमा चाहिए। कीमा ये मटन है और राउंड अबाउट हाफ kg होगा। ये हम लोग इसमें डालते हैं। कीमा डाल दिया। इसके साथ बहुत ही कम चीज़ें इसमें हम डालेंगे। बहुत लाइट से कबाब बनेंगे और बहुत ही मज़े के। ये कीमे के बाद हम इसमें डालेंगे, साथ इसके प्याज डालेंगे। एक मीडियम साइज़ की प्याज है जो हमने इसको क्रश कर लिया है, बिल्कुल अच्छा सा ग्राइंड किया है। इसके बाद हम लोग इसमें डालते हैं लेमन जूस डाल देते हैं। ये तकरीबन 2 टीस्पून होगा। उसके बाद ये जो है मिर्चें, रेड चिली पाउडर है, ये डालते हैं। ये 2 चम्मच होगा टीस्पून। उसके बाद हम सूखा धनिया है, तकरीबन ये भी 1.5 टीस्पून होगा। उसके साथ सॉल्ट है, वो डाल देते हैं सारा। उसके बाद गरम मसाला, सफ़ेद ज़ीरा, ये डालेंगे। और फिर थोड़ी सी ब्लैक पेपर। ये सब चीज़ें इसमें चली गई, ठीक है। अब इसके बाद हम धनिया, सब्ज़ धनिया, वो डालते हैं इसके अंदर। और उसके साथ ही हम ये एक एग है वो इसमें वो डाल दें। ये सब चीज़ें कीमे के अंदर चली गई। अब हम इसको मिक्स करेंगे। थोड़ा सा मिक्स किया और अभी ये जो है अदरक वो डाल देंगे और लहसुन ये भी डालेंगे। और हरी मिर्च है, इसको भी मैंने बारीक सा कूट लिया हुआ है, ये भी डाल दूँगा। अब हम इसको मिक्स करते हैं। अच्छा सा मिक्स होना चाहिए। इस तरीके से आप हाथ से मिक्स करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, कि उससे बेहतर इसको हम मिक्स कर सकेंगे। मिक्स करने के बाद ये मिक्स हो गया। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए 10 to 15 मिनट्स के लिए हम जो है ना वो इसको फ्रिज में रख दें या फिर वैसे बाहर ही रख दें, लेकिन 10 to 15 ताकि इसकी अच्छी जो है ना वो बाइंडिंग हो जाए, ठीक है। अब ये जो कीमा था ये इसकी अच्छी सी बाइंडिंग हो गई हुई है, लगता है ऐसे ही है कि ये अच्छा हो गया है। तो अब हम इसके कबाब बना लेते हैं। कबाब हम किस तरीके से बनाएंगे वो ये है कि आप इस तरह ये कीमा लें और ये देखें इस तरीके का कबाब जो है ना हम देगी कबाब इस शेप में हम बनाएंगे। ये देखें, एक और बना के चेक करते हैं। ये देखें, इस तरह बाकी की भी सारे कबाब हम तैयार कर लेते हैं। अब ये जो कबाब हमने बना दिए थे उनको मैं ये जो पानी है पैन में मैंने थोड़ा सा पानी डाल के रखा हुआ, अब देख रहे हैं उसमें बबल बन रहे हैं। अब हम इन कबाबों को इस पानी में डाल देंगे। पानी में इसको दोबारा इस तरीके से दबा के हम लोग इसको पानी में डालेंगे इन कबाबों को। पानी में डालने का ये फ़ायदा होगा कि ये जो कीमा है वो अच्छा सा पक जाएगा। और फिर उसके बाद हम इसको नेक्स्ट स्टेप बताते हैं। नेक्स्ट स्टेप क्या करना है। अब ये ऑयल इसमें डाल देते हैं इस तरह करके।
लाएंगे पैन को। लो ये देखिए कबाबों की जो है वो रंगत नज़र आ रही है, हल्के हल्के गोल्डन हो रहे हैं। बस थोड़ी देर में बिल्कुल रेडी हो जाएंगे। और चटनी के साथ, इमली की चटनी, पुदीने की चटनी, किसी भी चटनी के साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं। अब ये हमारे कबाब बिल्कुल तैयार हो गए हैं। मैं इनको डिश आउट कर रही हूँ एक एक करके। ये देखिए कबाब आपके सामने। अब चेक करते हैं कि कैसे बने हैं कबाब। ये देखें कबाब हम इसमें निकालते हैं। ये देखें कबाब, और ये कबाब आपके सामने। इसको आप इमली की चटनी के साथ खाएं, पुदीने की चटनी के साथ खाएं, जैसे भी आपका दिल चाहे। और बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच।